दोस्तों राधे राधे। तो आज हम बात करेंगे जो लोग सांस लेने में परेशान है और सांस से परेशान है, आज उनके लिए हम घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं। तो दोस्तों हम घरेलू नुस्खा आपको बता रहे हैं, करना कुछ भी नहीं है। पीपल के पत्ते 5-6 पीपल के पत्ते लेना है और उनको सुखा करके उनका पाउडर बना लेना है। पाउडर बना करके उसे एयर कंटेनर में रख लेना है और आपको 1 चम्मच शहद में उस पाउडर को थोड़ा सा मतलब आधी चम्मच लेना है। 1 चम्मच शहद में आधी चम्मच लेना है, उसको मिला करके आपको सेवन करना है। 7 दिन सेवन करने से आपको सांस में आराम मिलेगा और सांस लेने में कोई परेशानी नहीं होगी। जय हिंद, जय भारत।